हाय फ्रेंड्स, मैं आज बताने वाला हूँ 3x3 रूबिक्स क्यूब को कैसे सॉल्व किया जाता है, वो भी 1-2 मिनट के अंदर। चलिए तो इसको स्टार्ट किया जाए। पहले इसको मैशअप कर लें, उसके बाद बनाए इसको अरेंज किया जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब। तो ये हमने रूबिक्स क्यूब 3x3 को मैशअप कर लिया। तो चलिए अब इसको स्टार्ट किया जाए बनाना। तो ये रही है। चलिए तो हम लोग वाइट चूज करते हैं, वाइट कलर। आप चाहें तो हमारे साथ भी बना सकते हैं वाइट कलर चूज करके। चलिए तो स्टार्ट किया जाए। तो हमें प्लस बनाना रहेगा, प्लस बनाना है। तो चलिए प्लस बनाते हैं। तो ये देखिए हाफ प्लस बन जाए तो ऐसे पहले मैच कर लीजिएगा। चलिए कलर से। तो ये देखिए हमने एक लाइन बना लिया है, ये कलर से मैच होना चाहिए प्लस में। ये देखिए। तो चलिए और देखते हैं कहाँ है। तो ये देखिए यह हाफ प्लस बन चुका है। तो ये कलर से कलर आपका मैच होना चाहिए HP से। ये देखिए नहीं है, ये है। चलिए और देखते हैं। देखिए एक यहाँ पर रहा। चलिए हमारा प्लस बन चुका है और बीच वाला भी ये मैच कर रहा है। तो ये मैच करना ज़रूरी है, नहीं मैच करेगा तो आप नहीं बना पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अब देखिए वाइट कलर किधर है। देखिए ये रहा वाइट कलर, ये रहा वाइट कलर के साइड में है रेड। तो हम लोग इस तरह रेड से रेड मैच करेंगे घुमा कर। देखिए ये देखिए मैच हो चुका है वाइट, ये रहा रेड। तो रेड से मैच किया। तो इसको यहाँ पे लगाने के लिए पहले इसको आप इस तरह आगे कीजिए और फिर ऊपर वाले का नीचे, फिर इसको बैक, फिर इसको ऊपर कर दीजिए। देखिए ये अरेंज हो गया। ये देखिए, ये देखिए वाइट इसका कलर मैच है। तो इसको इस तरह हम लोग आगे बढ़ाएंगे, फिर इसको नीचे करके इस तरह अरेंज कर देंगे। ये देखिए फर्स्ट ईयर साइड का कंप्लीट हो चुका है। अब इसको मैच कीजिए। ये हो रहा वाइट, ये रहा ऑरेंज। तो हमने ऑरेंज से मैच किया, उसके बाद अरेंज करना है। अरेंज कर लें। देखिए ये रहा वाइट, वाइट से ग्रीन, ये रहा ग्रीन, ग्रीन से ऐड किया। ये रहा। अब हमको साइड लेयर बनाना है। तो इसको टी बनाना पड़ेगा। पहले कोई भी कलर कर चूज कीजिए, इसके बाद टी बनाइए। ये देखिए इसके नीचे वाला कलर इधर है, तो हमको इधर लगाना है। तो लेफ़्ट साइड में लगाना है, तो राइट साइड घुमाना पड़ेगा पहले। फिर लेफ़्ट वाले को नीचे करेंगे। तो हमने नीचे किया, ये हमने इसको यहाँ पे ला लिया। अब हम इसको ऊपर कर देंगे। और हमने जो पहले बिगाड़ा उसको पहले सही कर लें। ये हमने पहले सही कर लिया। देखिए हो चुका है। फिर टी बनाइए घुमाकर। ये देखिए टी नहीं बना इसमें भी। इधर देखिए इधर भी नहीं बना, इधर देखिए टी बना। तो इसमें रेड कलर से मैच करना है। तो इधर रेड है, इधर रेड है। तो लेफ़्ट लगाने के राइट घुमाना पड़ेगा और राइट लगाने के लेफ़्ट। तो हम इस तरह इसको अरेंज कर लेंगे जो बिगाड़ा था। ये देखिए हमारा सेकेंड लेयर बन चुका है। चलिए फिर यहाँ पर टी बनाते हैं। देखिए ये टी बन चुका है हमारा। तो इसको नीचे वाला कलर देखिए ऑरेंज, तो ऑरेंज यहाँ पे है। तो ऑरेंज है तो इसको राइट में लगाना है, तो लेफ़्ट में घुमाना पड़ेगा। तो राइट में लगाना है तो लेफ़्ट का, फिर राइट का नीचे कीजिए, इसको फिर बैक कीजिए। ये रहा हमने जो बिगाड़ा, उसको आप अरेंज करिए पहले। हाँ तो ये देखिए हमारा सेकेंड लेयर कंप्लीट हो चुका है, एक रह चुका है। तो इसको टी हमने बना लिया है। अब इधर राइट है रेड,
तो ये रहा रेड, तो इसको यहाँ पे अरेंज करना है। तो इसको इस तरह करिए, फिर इसको इस तरह, फिर इसको ऊपर, इसको बिगाड़ा मैंने, इसको नीचे करिए। फिर देखिए हमारा सेकेंड लेयर बन चुका है। ये देखिए हमने सेकेंड लेयर बना चुका है, कंप्लीट कर लिया। अब चलिए ऊपर, इसके ये रहा ऊपर वाला, तो इसको नीचे कर लीजिए आप। अब ऊपर भी हमको प्लस पहले बनाना पड़ेगा, फिर जाके कॉर्नर अरेंज करने पड़ेंगे। ठीक, चलिए भाई लोग तो स्टार्ट करते हैं। अगर इस तरह है तो आप ये बना है तो इसको अपने फ्रंट साइड रखिए और ये वाला मूव करिएगा तो आप क्यों प्लस बन जाएगा। ये हमने किया, इसको ऊपर, इसको डाउन, इसको वापस बैक, इस तरह। ये देखिए यल बन चुके हैं, हमारा यल बना। तो इसको इधर रखिए, उधर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस ये लाइन बीच में लेफ़्ट और राइट रहना चाहिए, आपके सामने पॉइंट ना करें। चलिए तब स्टार्ट करते हैं। हमको फ्रंट को एक बार डाउन करेंगे और राइट को अप करेंगे, इसको एक बार यू घुमाएंगे, फिर इसको डाउन, फिर इसको सही करेंगे। यार आपका प्लस बन चुका है। तो चलिए अब कॉर्नर देखते हैं। ये बीच वाला पहले अरेंज कर लें, उसके बाद बनाया जाएगा। कि ये देखिए हमारा एक मैच कर रहा है, ये दूसरा भी, और ये दो नहीं मैच कर रहे हैं। तो जो मैच कर रहा है एक राइट रहेगा, एक बैक साइड रहेगा। तो ये स्टेप कीजिए, आपका वो भी अरेंज हो जाएगा। ये यहाँ पे आ जाएगा, ये यहाँ पे आ जाएगा। देखिए आ चुका है। अब ये भी मैच करा, ये भी और ये भी और ये भी। अब चलिए हम लोग कॉर्नर देखना है, कोना कौन अपने सही जगह है, कौन गलत जगह। तो ये देखिए अपने सही जगह, बस इसको घुमाना है, इसको इस तरह है, इसको अरेंज करना है घुमा कर। तो ये स्टेप करेंगे तो आपको सही हो जाएगा। इसको राइट रखिए, इसको राइट रखिए, जो अरेंज सही है अपने पोजीशन पे। तो लेफ़्ट से घूम अप कीजिए और फिर राइट से, और ये और ये। देखिए ये हमने ये बीच वाला पहले मैच कर लिए और कोना भी सही हो चुका है। देखिए ये भी सही हो गया, ये भी और ये भी और ये भी। अब लास्ट वाला स्टेप करना है, तो इसको जो सही हो चुका है तो अपने राइट साइड में रखिए और ये वाला स्टेप कीजिए, तो आपका पूरा क्यूब सॉल्व हो जाएगा। आप फिर वही स्टेप इस साइड भी कीजिए, बिना इसको छोड़े। फ्रंट को अगर छोड़ देंगे तो गलत हो जाएगा आपका। और ये देखिए अगर इस तरह बन चुका है आपका, तो इसको राइट साइड में रखिए और लेफ्ट साइड से इस तरह ये प्रोसीजर कीजिए। जब तक हो ना जाए इस तरह पर से, तब तक आप क्यूब को चलाते रहिए उसी स्टेप में। और ये देखिए हमारा क्यूब सॉल्व हो चुका है।